मंकी भैया मुझे बहुत ठंड लग रही है। डर मत छोटे, जब तक मैं हूँ तुझे कुछ नहीं होगा। भैया बहुत भूख लगी है। भागो यहाँ से, कुछ नहीं मिलेगा। क्या हम इतने बुरे नहीं छोटे, हम गरीब हैं, बुरे नहीं। आप खा लो भैया, आप बड़े हो। नहीं छोटे, दोस्ती में सब बराबर, आधी आधी खाएंगे। आओ, अब तुम अकेले नहीं हो। सच में भगवान ने हमारी सुन ली छोटे। भैया आज पहली बार पेट भर खाना मिला। देखा छोटे, उम्मीद कभी मत छोड़ना।